नमस्कार दोस्तों, सरकारी भर्ती में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपनी टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ा सकते हैं। अभी जो आर ओ का आने वाला एग्ज़ाम है, उसमें जो है टाइपिंग का जो है 50 नंबर का आता है। तो ये जो है ज़्यादातर लोग 50 का 50 नंबर पाने की कोशिश करेंगे और ये बिल्कुल जो है बिना कोई, एक तरह से कह सकते हैं ना, याद वाली चीज़ें, मैथमेटिकल वाली चीज़ है नहीं, प्रैक्टिस बेस वाली चीज़ें हैं जिसमें आप 50 में 50 नंबर भी पा सकते हैं। तो इस पर भी जो मैंने अलग वीडियो बनाई है कि किस तरह से आप 50 में 50 नंबर पा सकते हैं, वो वाली वीडियोज़ आप देख सकते हैं मेरी टाइपिंग की। तो आज मैं बात ये करूँगा कि आप अपनी टाइपिंग कैसे बढ़ा सकते हैं। यानी ज़्यादातर लोगों का यही क्वेरी आ रहा था कि सर अभी बिगनर्स हैं हम, या जो है ज़्यादातर हम प्रैक्टिस नहीं कर पा रहे हैं, तो कौन सी वेबसाइट है, कौन सा सॉफ्टवेयर है, किस पे हमें टाइपिंग करनी चाहिए, उनके बारे में आप बताइए। तो मैंने सोचा एक स्पेसिफिक सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा और साथ में ये यहाँ पे आप देख सकते हो सोनी टाइपिंग, ये इसके बारे में पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं बताऊंगा। और ये बिल्कुल पेड है और आप जो है डाउनलोड जब करोगे तो वहाँ पे पेड वर्जन वहाँ पे मेंशन होगा। अगर आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करते हो तो वहाँ पे मैंने डाल रखा है, URL डाल रखा है, ठीक है। वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए, फ्री में अपने सिस्टम में डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। तो अगर नहीं मिलता है बाय द वे तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपको URL प्रोवाइड करा दूँगा, ठीक है। तो अब मैं बात करता हूँ जो लोग ऑनलाइन टाइपिंग करना चाहते हैं वो किस प्रकार से सीखें, क्योंकि ये बिगनर्स के लिए है, जो लोग शुरू कर रहे हैं, जिनकी टाइपिंग शुरुआत में 15-20 है, ठीक है, और या फिर लर्निंग करना चाहते हैं, उनके बारे में मैं बता दूँ। सबसे पहले मैं वेबसाइट पे ले चलता हूँ। देखिए, अभी सॉफ्टवेयर नहीं, वेबसाइट की बात कर रहा हूँ। तो देखिए, मैंने 3 वेबसाइट्स ओपन कर रखी हैं, 1 और 2 और 3। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहली वेबसाइट है typingtest.com, ठीक है। इस वेबसाइट पे आप आइएगा, यहाँ पे प्रैक्टिस कीजिए। अगर आपको बिना देखे हाथ चलाने आता है, मतलब आपको पता है कि कैसे धीरे धीरे टाइपिंग करते हैं, आपके पास सॉफ्टवेयर नहीं है, तो आप ऑनलाइन यहाँ पे जो है ये पहली वाली वेबसाइट प्रेफर कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी वाली वेबसाइट ये है speedtypingonline.com, ठीक है। ये भी काफ़ी बेस्ट है, लेकिन हर चीज़ के लिए मैं बता रहा हूँ। देखिए, यहाँ पे जो है आप टाइप करते हो कुछ, लाइक सिंपल एग्जांपल मैं देता हूँ। देखिए, ए अगर आपने टाइप किया, हाईलाइट है, देन फिर ब्लू पे वो टाइप हो गया, ठीक है। सॉरी, ये मैंने कैपिटल में लिख दिया। तो आप देख लीजिएगा टाइपिंग कैसे करना है, कैसे नहीं करना है, ठीक है। तो अब देखिए, यहाँ पे हाईलाइट करेगा, सारे टेक्स्ट को वो हाईलाइट करेगा, ठीक है। तो हाईलाइट वाली चीज़ें मैंने आपको बताया था कि आपके एग्ज़ाम में, जैसे यहाँ पे भी आप देख सकते हो टेक्स्ट हाईलाइट है, ठीक है। तो एग्ज़ाम में क्या होगा कि टेक्स्ट हाईलाइट नहीं होंगे, कोई भी टेक्स्ट हाईलाइट नहीं होंगे, ठीक है। और आप अभी शुरुआती में प्रैक्टिस कर रहे हैं तो जो है अभी टेक्स्ट हाईलाइट है उसके थ्रू कीजिए। जब आपका 15-20 दिन हो जाए तो कोशिश कीजिए कि टेक्स्ट हाईलाइट ना हो। अब ऑनलाइन आएंगे तो सारे टेक्स्ट हाईलाइट्स मिलेंगे, ठीक है। तो अब सॉफ्टवेयर की मैं बात करता हूँ, ठीक है। इन सारी तीनों वेबसाइट को आप रिव्यू कर लीजिएगा, ठीक है, और एक बार देख लीजिएगा सर्च करके, और एक बार टाइपिंग करके इसमें प्रैक्टिस कीजिएगा। लेकिन अब देखिए, मेरा जो ओपिनियन है, जो मैं आपके लिए 100% सजेस्ट करना चाहता हूँ, वो ये है, मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ, ठीक है। ये सोनी टाइपिंग है, ये बहुत ही बढ़िया टाइपिंग है। और एक एग्ज़ाम्पल मैं बताता हूँ कि देखिए, जो टाइपिंग आपकी होगी इलाहाबाद में, ठीक है, इलाहाबाद RO का जो एग्ज़ाम होगा, जो एग्ज़ाम जो है हॉल में आपकी जो टाइपिंग होगी, आधा बीच में PDF होगा या फिर टेक्स्ट होगा। आपको फॉर्मेटिंग तो करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपको फॉर्मेटिंग बिल्कुल नहीं करना है, वहाँ पे कि इटैलिक लगाना है, बोल्ड लगाना है, ठीक है, ये चीज़ें नहीं करनी है। वहाँ पे बोला है सिंपल सा, आपको जैसे लिखा है एज इट इज़ वैसे लिखना है। बाय द वे, अगर इटैलिक बोल्ड होगा, मैं अभी श्योर नहीं हूँ, अगर वहाँ पे इटैलिक बोल्ड नॉर्मल कर सकते हैं, लेकिन फॉर्मेटिंग होता है ना, एक फॉर्मेटिंग टाइप का, वो नहीं करना पड़ेगा। तो इलाहाबाद जो है हाई कोर्ट का जो जजमेंट्स ऑर्डर होंगे, यही मिलेगा आपको। और वो चीज़ें आधा PDF में दिखेंगी और आधा आपको वहाँ पे टाइपिंग करने का मौका मिलेगा। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ये सोनी टाइपिंग में ही संभव हो पा रहा है। सोनी टाइपिंग में ये सॉफ्टवेयर ओपन करता हूँ, इसकी पूरी ट्रेनिंग मैं आपको दे देता हूँ और आप जो है डाउनलोड कर लीजिएगा अगर आपके पास सिस्टम है। क्योंकि देखिए, अगर आपने फॉर्म भरा है इलाहाबाद RO के लिए, तो दोस्तों आप एक कंप्यूटर ले लीजिए टाइपिंग करने के लिए, ठीक है। आपके पास, उम्मीद करता हूँ सभी लोगों के पास होनी चाहिए।
टाइपिंग के लिए आजकल के टाइम में सभी लोग लैपटॉप रखे हुए हैं, कंप्यूटर लैपटॉप, ठीक है, कीबोर्ड वोर्ड सब कुछ होगा, तो टाइपिंग करने के लिए आप जो है आपके पास कंप्यूटर होना चाहिए, ठीक है। तो आप देखो अभी यहाँ पे ये जो है सोनी टाइपिंग आपको क्या क्या सुविधाएं देती हैं, ये चीज़ें देखो आप। सबसे पहली चीज़ की देखो, कुछ ऐसे एग्ज़ाम्स होते हैं जो हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिए जाते हैं, ठीक है। तो अगर आपको हिंदी करानी है एंड इंग्लिश दोनों की प्रैक्टिस करनी है तो यहाँ पे आप हिंदी में जा सकते हो, टेक टेस्ट पे लर्निंग के लिए यहाँ पे जा सकते हो, ठीक है। और इंग्लिश के लिए करनी है तो टेस्ट देना है तो टेक टेस्ट पे जाना है, और लर्निंग करनी है इंग्लिश के लिए तो यहाँ पे। तो चलिए पहले लर्निंग के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। आप देख सकते हो इंग्लिश लर्निंग का ये अल्फ़ाबेट है एंड देन इंग्लिश लर्निंग का ये न्यूमेरिक है, ठीक है। जैसे न्यूमेरिक भी टाइप करना है तो देखिए मैंने आपको बोला कि दोनों प्रैक्टिस आपको करना है। जब कभी भी इलाहाबाद का जजमेंट ऑर्डर्स आप देखोगे, मैं दिखाई देता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा टाइम लग रहा है और बहुत अच्छे से समझिएगा, क्योंकि कोई भी चीज़ अच्छे से समझने के लिए टाइम लगता है, ठीक है। और एक बार अच्छे से समझ लिए तो दिमाग में घुस गया तो सारी चीज़ें जो है आसान हो जाती है करने में। देखिए जजमेंट ऑर्डर्स में मैं जाता हूँ, मैं दिखा देता हूँ कि कितना ज़्यादा जो है न्यूमेरिक का भी यूज़ होता है, ठीक है। पहले मैं दिखा देता हूँ, फिर उसके बाद वहाँ पे जो है प्रैक्टिकल कराता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो और सर्वर और फेसिंग कुछ इश्यूज़ है इनके जो है सर्वर पे, नहीं तो पहले तो खुल रहा था, अभी थोड़ा सा डाउन हो रहा है मेरे हिसाब से। जजमेंट ऑर्डर्स में मैंने क्लिक किया और नहीं, इशू है, कुछ इशू है यहाँ पे, अभी माफ़ी चाहता हूँ नहीं दिखा सकता, अभी हो सकता है थोड़ा डाउन गया हो इनकी वेबसाइट, ठीक है। तो जजमेंट ऑर्डर्स में भी आपको न्यूमेरिक मिलेंगे, न्यूमेरिक वर्ड्स मिलेंगे, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि टेक टेस्ट पे क्लिक करना है और एग्ज़ाम में एज इट इज़ मान के चलिए, उनका सॉफ्टवेयर तो अलग होता है, सोनी टाइपिंग नहीं रहेगा लेकिन उनका सॉफ्टवेयर अलग होगा। बट मैं आपको बता देता हूँ कि ऐसे ही आपको फॉर्मेट दिया जाएगा, ठीक है, ऐसे ही फॉर्मेट रहेगा। जैसे अगर आप प्रैक्टिस इसमें करोगे तो इलाहाबाद हाई कोर्ट का जजमेंट ऑर्डर्स वाले जो है मटेरियल जो होगा, जो भी कॉपी करोगे तो यहाँ पे क्लिक करना, क्लिक हियर टू पेस्ट योर ऑन कंटेंट मैटर्स, यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे पेस्ट करने के बाद यहाँ पे ओके कर देंगे तो ऐड हो जाएगा, ओके। तो इस तरह से यहाँ दिखेगा। और तो वहाँ पे भी मैं बता रहा हूँ कि आपको टेक्स्ट ऐसे ही दिखेगा और मैटर यहाँ पे आपको टाइप करनी है, ठीक है। और एक चीज़ और बता दूँ, यहाँ पे आप प्रैक्टिस जब आप करोगे तो यहाँ पे टाइमिंग लगा लीजिएगा। टाइमिंग आप लगा लेना 20 मिनट का, क्योंकि 20 मिनट का ही टाइपिंग है आपकी वहाँ पे, ठीक है। तो कम से कम 20 मिनट तो बहुत होता है, मैं सच बता रहा हूँ। अगर 20 मिनट टाइपिंग करोगे ना, कहीं आपका हाथ पैर खुजलाने लगेगा, कभी आँखों में कुछ होने लगेगा, खुजलाने लगोगे, सच बता रहा हूँ, उसमें भी टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो ये जब खुजली मुजली आए तो बड़ा कंट्रोल कीजिएगा, ठीक है। मजाक नहीं बोल रहा हूँ, सही बोल रहा हूँ, ठीक है। 20 मिनट का प्रेशर ऊपर से रहेगा, 3 घंटे का आप CBT टेस्ट ऑलरेडी दिए रहोगे तो भाई थकान तो रहेगी, ठीक है। कभी चश्मा निकाल के पूछने लगे, ठीक है, इसमें कुछ भी हो जाए, ये सोचिए मेरे लिए लास्ट मौका है, ठीक है। आपको टाइपिंग दबा के करना है, कोई भी कुछ आया मैं नहीं करनी है कुछ, ठीक है। तो चलिए ये बात मैंने बताया कि भैया आपको सतर्क करना है इन सब चीज़ों को लेके, ठीक है। जब स्टार्ट हो जाए आपका टाइमिंग तो भैया कुछ भी नहीं करना, मैं सिर्फ टाइपिंग पे फोकस करना है, ओके। अच्छा, तो ये टाइपिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि अगर आप सोनी टाइपिंग ये वाला सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हो तो इसमें एक्सरसाइज आप देख सकते हो, 106 एक्सरसाइजेस हैं इनके, आप देख लो। कोई सा भी लास्ट वाला देखोगे ये चेंज हो जाएगा मैटर यहाँ पे, ठीक है। 106 एक्सरसाइज हैं, आप 106 एक्सरसाइज में देख रहे हो, अलग अलग मैटर्स हैं इनके। प्रैक्टिस करिए, आप शुरू में प्रैक्टिस कीजिए। अब देखिए बिगनर्स के लिए मैं बताऊंगा अभी, ठीक है। ये तो मैंने एडवांस लेवल के लिए बता दिया, तो मैं इसको कट कर देता हूँ क्योंकि सीधे टाइपिंग के लिए। देखिए अगर आप सीख रहे हैं, ठीक है, और कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ये मैं सच बता रहा हूँ और आपको मोटिवेट भी कर रहा हूँ। आपको कुछ भी नहीं आता, आज से लग जाएंगे टाइपिंग में तो मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ 1 महीने के अंदर, अगर महीने मान के चलिए 1 महीने में एग्ज़ाम है तो भैया 1 महीने के अंदर जो है आपकी स्पीड जो है 30 से 40 बना सकते हो आराम से। डेली 1 घंटे प्रैक्टिस कीजिए, 1 घंटे 1.5 घंटे, ठीक है। 30 से 40 स्पीड 100% बना सकते हो। देखिए अभी आप कुछ नहीं जानते, फिर भी मैं बता रहा हूँ आपको, यहाँ पे लर्निंग टाइपिंग पे जाना है। ये चीज़ें मैं प्रोवाइड करा दूँगा आपको, ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप में, या फिर मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं URL दे दूँगा कैसे डाउनलोड करना है, क्या चीज़ें हैं, ठीक है। क्योंकि ये चीज़ें जो है पेड वर्जन है, आपको कहीं जल्दी नहीं मिलता है, ठीक है। अगर आप थोड़ा सा स्मार्ट हैं तो गूगल में सर्च करेंगे तो काफ़ी ऐसी चीज़ें मिल जाएंगी, आप किसी भी तरीके से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। चलिए मैं आपको सिखाने वाला हूँ अब कि ये बिगनर्स वालों के लिए है, ठीक है, कि भैया हाथ कैसे फिट करना है, कि कैसे हमें टाइपिंग करनी है। तो आपको जाना है इंग्लिश टाइपिंग पे, ये लर्निंग वाला, ठीक है, अल्फ़ाबेट याद रहे, अल्फ़ाबेट नीचे न्यूमेरिक है। तो आपको लर्निंग टाइपिंग पे यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये देखिए एकदम खुल गया ज़बरदस्त सी, हाथ भी दिख गया आपका,
कि कौन सा ये दायां हाथ है, कौन सा बायां हाथ है। यहाँ पे दिख रहे हो ना, ये हाथ है, बड़ा ज़बरदस्त वाली सीन है। तो आपको कैसे हाथ रखना है ये भी चीज़ें बताता है, ठीक है। आप देखो टाइपिंग करने के लिए भी यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएंगे आपको। पहले आपको हाथ फिट करने के लिए ऑप्शन मिलेगा, आपको FJ टाइप करनी है। तो लाइक अगर आपने हाथ रखा इस पर तो आपको जो है बार बार जो है टाइप करना होगा स्मॉल में FJ। देखो आपको ये इंस्ट्रक्शन दे रहा है, ये वाली चीज़ें देखो, ये वाला कीबोर्ड देखो आपको क्या क्या दबाना है, ये वाला ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आपको स्पेस दबा दिए, फिर F, फिर उसके बाद J, देन स्पेस FJ। बहुत बढ़िया चीज़ है, देखिए ये सिखाएगा आपको। अगर आपने पहला चैप्टर, ये देखिए पहला चैप्टर एक्सरसाइज पहला है, ठीक है। यहाँ पे एक्सरसाइज देखिए स्टेप बाय स्टेप, पहला है, फिर दूसरा कीजिएगा, फिर तीसरा, 18 बार है, 18 बार अलग अलग टाइप का हाथ बैठाएगा आपको, ठीक है। तो बहुत, अब देखिए पूरी ट्रेनिंग बताऊंगा, लंबी वीडियो जाएगी एक एक करके, ठीक है। तो इसी प्रकार यहाँ से जो है आप जो है ये सीख सकते हैं टाइपिंग करना। एंड न्यूमेरिक के लिए मैं टाइप करता हूँ, तो न्यूमेरिक के लिए भी थोड़ा सा आप हाथ बैठा कर रखिए, क्योंकि न्यूमेरिक अगर आपकी जो है अल्फ़ाबेट की स्पीड अच्छी है, ठीक है, न्यूमेरिक में थोड़ी डाउन है तो थोड़ी सी स्पीड कम हो सकती है। तो यहाँ आप देख सकते हो ये वाला चीज़ें सेम ऐसे ही मिलेगा आपको। वहाँ पे प्रैक्टिस कीजिएगा। जो मैं बता दूँ कीबोर्ड, वो डेल का जो है कीबोर्ड लीजिएगा, ठीक है, डेल का। सारे जो है बटन्स वैसे ही होते हैं। आपको थोड़ा आपको बता दें कि अगर जैसे ये NTA अगर आपको एग्ज़ाम करवा रहा है तो भैया किसी संस्था के थ्रू अगर कीबोर्ड कंप्यूटर लेता भी है, ठीक है, तो वहाँ पे सारे अच्छे कहीं ना कहीं अच्छे भी होते हैं, कुछ ना कहीं बेकार भी कहीं मिल जाते हैं। यानी टाइपिंग होगा थोड़ा सा कड़ा भी होता है, ये चीज़ें होंगी। तो एग्ज़ाम बोर्ड से आप बोल दीजिए भैया चेंज कर दीजिए, इस पर टाइपिंग नहीं हो पाएगा, अच्छा नहीं है, एक बार टेस्ट कर लीजिएगा सारी चीज़ें, ठीक है, तब लगेगा। ऐसा नहीं है चुप रहें भैया, जैसा हम वैसे ही टाइप करना है। अगर कुछ गड़बड़ मिल रहा है तो तुरंत बोर्ड को बताइएगा, जो वहाँ पर लड़का होगा, वहाँ पर जो अलग अलग रो में कॉलम में होते हैं ना भैया, थोड़ा सपोर्टर्स, उनको बोल दीजिएगा भैया इसको चेंज कीजिए आप, ठीक है। तो याद करिएगा इसको, याद रखिएगा आप, और आराम से इसमें जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं। जो है आप पूरा हाथ दिखाएगा कि आपको क्या क्या टाइप करना है, 5 देन स्पेस देना है, देन 4 देन 4, ठीक है। बड़ी स्पीड अच्छी होगी इसमें, कहने का मतलब स्पीड बन जाएगी, और सीखोगे तो वैसे भी स्पीड अच्छी होगी। ओके, अल्फ़ाबेट हो गया, न्यूमेरिक हो गया, MS वर्ड, डायरेक्ट वर्ड फाइलिंग भी आप स्पेसिफिक इसमें ऐड कर सकते हो। सारी चीज़ें बहुत एडवांस लेवल का है ये सोनी टाइपिंग, इसको मजाक मत लीजिएगा, बहुत ही एडवांस लेवल का है। और इसमें अगर आप टाइपिंग करोगे, जैसे अभी तो जो है टेस्ट आप लोगों का जो इलाहाबाद RO का होगा वो ऐसे ही होगा, जैसे मैंने आपको बताया कि भैया आपको आधा में PDF दिखेगा या वर्ड फाइल दिखेंगी, आधा में आपको टाइपिंग करना है, ठीक है। और सॉफ्टवेयर वहाँ पे सोनी टाइपिंग नहीं रहेगा भैया, याद रखिएगा, वहाँ पे सोनी टाइपिंग नहीं रहेगा, उनका खुद का सॉफ्टवेयर रहेगा NTO वालों का, ठीक है। तो NTO वाला का खुद का सॉफ्टवेयर रहेगा, लेकिन हाँ डिज़ाइन थोड़ी सी अलग होगी, सेम ऐसे ही होगी, सारा प्रोसेस ऐसे ही है, ठीक है। तो आधा दिखेगा तभी टाइप करो, ऐसा नहीं कि भैया आपको हार्ड कॉपी दे दिए, भैया लगा दिया आपके कंप्यूटर के सामने और भैया टाइप करो आप, ये वाला सीन नहीं रहेगा वहाँ पे, ठीक है। हार्ड कॉपी नहीं दी जाएगी, सारे जो है सिस्टम में रहेगा, आपका दिखता रहेगा, आधा में आप टाइपिंग करते रहोगे। ये वाला सॉफ्टवेयर बिल्कुल डाउनलोड कीजिए आप, जैसा मैंने आपको बताया, प्रैक्टिस कीजिए और आप 50 में 50 नंबर 100% ला सकते हो। जिनकी स्पीड अभी से 25-30 है, वो कम से कम आने वाले 1 महीने में 50 की स्पीड बना ले, और आप 50 की स्पीड बना लिए वो, तो आराम से 45 नंबर, 47 नंबर, 48 नंबर, 50 में 50 नंबर पा सकते हो, ठीक है। ऐसा कुछ मजाक और वो चीज़ें नहीं बोल रहा हूँ, ये रामबाण सारे जो है तरीके बता रहा हूँ आपको, कि आप देख सकते हो कि पूरा टाइपिंग पे मैंने स्पेसिफिक वीडियोस बनाई है इतनी सारी, ठीक है। कम से कम यार ज़्यादातर लोग टाइपिंग में ही फेल हो जाते हैं, आपने देखा होगा कितने लोगों का जो है GK और इंग्लिश और मैथ इतनी सारी अच्छी स्ट्रांग होती है, 200 में से 170 नंबर पा जाते हैं और टाइपिंग में छड़ जाते हैं, ठीक है। तो टाइपिंग को हल्के में नहीं लेना है। अब थोड़ा सा हिंदी के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि हमारा तो इलाहाबाद RO में टेस्ट जो है हिंदी का है नहीं, बट हाँ मैं बता देता हूँ, इस सोनी वाली टाइपिंग में आपको जो है हिंदी के लिए ऑप्शन मिलते हैं। तो हिंदी के लिए जैसे यहाँ पे लर्निंग के लिए था, ठीक है, यहाँ पे शायद क्लिक हो गया, मैं इसको कट कर देता हूँ। तो यहाँ पे भी आप लर्निंग कर सकते हो, जैसे यहाँ पे लर्निंग जो है हिंदी पे जाते हो आप, हिंदी मंगलम फ़ॉन्ट है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत बढ़िया है, सिखाता है पूरा हाथ रख के कि भैया क्या क्या दबाना है, क्या क्या नहीं दबाना है, ठीक है। और अगर इंग्लिश टाइपिंग है फिर भी यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया है कि भैया D दबाओगे तो ये क लिखा जाएगा, D, ठीक है, याद रह जाएगा। स्पेस देना है, र दबाने के लिए ये आपको F दबाना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से बहुत बढ़िया चीज़ है, यहाँ पे भी आप कर सकते हो। या फिर टेक टेस्ट पे अगर हिंदी वाला देते हो, ठीक है, तो टेक टेस्ट पे जाके हिंदी की पूरी कंप्लीट टाइपिंग कर सकते हो। यहाँ पे 100 एक्सरसाइजेस हैं, ठीक है, सेम वैसे ही है जैसे यहाँ पे था इंग्लिश वाले में, सेम यहाँ पे भी सेम वैसे ही है, ठीक है। यहाँ पे 2 ऑप्शन मिलते हैं आपको, हिंदी जो है मंगल फॉन्ट और दूसरा है कृतिदेव, ठीक है, डेवलिस फॉन्ट। तो बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है, इसको कीजिएगा। और जो है आप इसको डाउनलोड कीजिए, डाउनलोड करने के बाद जो है आप यूज़ कीजिए।
यूज़ करने के बाद कोई भी परेशानी आ रही है, कोई भी चीज़, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। और मैंने जो है पूरी डिटेल में ये वीडियो बना के आपको बता दिया कि आपको टाइपिंग कैसे करनी है। स्टार्टिंग में आप ऑनलाइन टाइपिंग ऐसे कीजिएगा, लेकिन अब स्टार्टिंग से क्या, अगर आपको करना है तो सीधे आप सोनी टाइपिंग ही डाउनलोड कीजिए। मैं तो सिर्फ एक ही टाइपिंग को ही प्रमोट करना चाहता हूँ, प्रमोट इन द सेंस कि भैया सेल नहीं करवा रहा हूँ किसी चीज़ों को लेके, बट हाँ सजेस्ट यही कर रहा हूँ कि भैया सोनी टाइपिंग बेस्ट है, आप इसी से टाइपिंग कीजिएगा, ठीक है। तो अपनी टाइपिंग अच्छा बनाइए, अच्छे से कीजिए और 50 में 50 नंबर लाइए, जी तोड़ मेहनत कीजिए। और आपको इस बार सिलेक्शन लेना है, ये सोच के पूरा लग जाइए। और अब से जो है लाइक सोचिए कि मैं IAS PCS की तैयारी कर रहा हूँ, कर रही हूँ, है ना। चाहे जो भी हो, लड़का या लड़की, पूरा 10 से 12 घंटे दीजिए, ठीक है। 12 घंटे का मतलब 12 घंटे तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, उसके बीच में तो आराम करते हैं ना लोग, खाते पीते हैं, थोड़ा सा गाना सुन, मतलब लगे रहिए 12 घंटे तक। ये सोच के चलिए, अगर आप सुबह 9 बजे बैठ रहे हैं तो रात को 9, 10, 11 बजे तक बैठना है, ठीक है। अच्छे से बीच बीच में आप ब्रेक लेते रहो, वो मना नहीं है, बट हाँ आप लेके चलो एक कैलकुलेशन, 8 से 10 घंटे आपकी पढ़ाई होती रहे, ठीक है। और अपना जो है बाकी जीके इन सब चीज़ों में ध्यान दीजिए, बाकी टाइपिंग में अपना ध्यान दीजिए। और अच्छे से अगर मेहनत करेंगे, सच बता रहा हूँ, जो अपने आप से धोखा नहीं करता, ठीक है, और अपने मतलब एक तरह से सही और एक ट्रस्ट बना के चलता है कि हमें निकालना ही निकालना है, उसके दिमाग में फिट हो जाता है, तो वो ज़रूर एक एग्ज़ाम निकाल लेगा, ठीक है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि भैया हमें दिखावटी वो चीज़ें होती है, तो दिखावटी नहीं करना है। अगर दिखावटी करना है तो भैया भरो ही मत फॉर्म, ठीक है, भरो ही मत, होने वैसे भी होने वाला नहीं है, माँ बाप का पैसा भी वैसे भी नुकसान मत करो, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें मैंने आपको समझा दी है, सिर्फ टाइपिंग रिलेटेड है, बाकी बातें तो मैं बहुत कर लेता हूँ, ठीक है, आपको डीप में समझाने के लिए। तो मैं इस वीडियो को यहीं पे विराम देता हूँ, और इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगर आप चाहते हैं कि इलाहाबाद रिलेटेड जो है वीडियोस देखना, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, क्योंकि अभी आने वाले जो है हमारी जो वीडियोस आएंगी, अभी इलाहाबाद RO रिलेटेड वीडियोस होंगी। जब तक एग्ज़ाम नहीं हो पा रहा है, मैं आपको प्रॉपर गाइड करता रहूँगा सारी चीज़ों को लेकर, और मोटिवेट भी करता रहूँगा, और आपका बीच में जो थोड़ा सा आइडिया लेता रहूँगा कि भैया कौन से कितने लोग कहाँ पर क्या पहुँचे हैं, ठीक है, क्या स्पीड बनी है, क्या नॉलेज है सारी चीज़ों को लेकर। जिनकी जो कमी होगी, अगर हमारी तरफ से लाइक अगर उनके पास कुछ ऐसी हेल्प रहेगी, मदद करने योग्य, तो मैं उनकी मदद करूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, हैव अ ग्रेट डे।